दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नेताजी एक्सप्रेस कहां से कहां तक चलती है? अगर नहीं तो आइए जानते हैं। गाड़ी संख्या 12,312। नेताजी एक्सप्रेस यह ट्रेन रोज चलती है। यह गाड़ी कालका से रात 11:55 पर निकलती है और चांदी मंदिर होती हुई चंडीगढ़ जंक्शन, अंबाला कैंट जंक्शन, कुरुक्षेत्र जंक्शन, करनाल पानीपत जंक्शन, समालका गनौर, सोनीपत, आदर्श नगर दिल्ली